variables on strongly operator convergent, uniformly operator convergent, and weakly operator convergent, right? So today we'll be doing the same thing about functionals. When we call functionals strong convergent functional or weak convergent, right? So for functionals, first thing is we denote weak convergence by weak star convergence, right? Just to differentiate, right? So let Fn be a sequence of bounded linear functionals on a norm space X, then the sequence Fn, the sequence of functionals, is said to be strongly convergent if there exists an F belongings to X dash, right? That means F is a functional which is on dual space, that is F is a bounded linear functional, such that norm of Fn minus F tends to zero. Correct? Strong convergence ki definition same as operator convergent, right? So that means a sequence Fn is said to be convergent if there exists an element in dual space such that norm of Fn minus F tends to zero. Now this would be written as Fn converges to F, right? And F would be called the strong limit of sequence Fn. Correct? Now similarly for weak star convergent, we'll say that a functional F belongings to X dash such that Fn x tends to fx for all x tends to x, for all x in x, right? So weak star convergence kab bolenge, jab hum ek functional mil jayega in the dual space such that Fn x converges to fx for all f x belongings to x. Now yahan pe jo humne weak star kyu likha hai, because jab humne operator ki baat ki thi, right? To tn operator jab humne likha tha, to uske case mein humne likha tha ki ek g functional exist kar jayega such that g of tn f x jo hai, that would converge to g of t of x, right? Convergence, sorry, weak convergence yahi tha ki ek functional mil jayega in the dual space such that g of tn of x jo hai, that would converge to g of t of x, right? So ye tha weak convergence. Ab jab humne weak star convergence bola hai to hame yahan pe functional ki zarurat nahi hai, बिकॉज फंक्शनल हमें ऑलरेडी गिवन है, फंक्शनल की सीरीज है, राइट? सो वीक स्टार कन्वर्जेंस में हम क्या करेंगे, वो खुद फंक्शनल जो है, जैसे यहाँ पे सीक्वेंस एफ एन ली है, सो एफ एन ऑफ एक्स जो है अगर खुद से एफ ऑफ एक्स पे कन्वर्ज कर जा रहा है, राइट? सो दैट वुड मीन कि ये वीक स्टार कन्वर्जेंस होगी. करेक्ट? डिफरेंस समझ आया? जब ऑपरेटर के केस में थे तो उसके रिगार्डिंग हमें एक फंक्शनल चाहिए था जी, सच दैट जी ऑफ दैट फंक्शनल कन्वर्जेस टू जी ऑफ टी एक्स, राइट? लेकिन ये कब होता था, जब ऑपरेटर था. अब हमारे पास ऑलरेडी एक फंक्शनल गिवन है तो एफ एन ऑफ एक्स वुड कन्वर्ज टू एफ ऑफ एक्स, उसको हम बोलेंगे कि ये वीक स्टार कन्वर्जेंस है. ये क्लियर हो गया वीक लिमिट क्या होती है, राइट? देन एफ वुड बी कॉल्ड द वीक लिमिट ऑफ सीक्वेंस एफ एन. क्लियर? नाउ सो अ सीक्वेंस एफ एन, अ सीक्वेंस एफ एन ऑफ बाउंडेड लीनियर फंक्शनल्स on a Banach space, right? So bounded linear functions कौन से स्पेस पे है, Banach स्पेस पे है, is weak star convergent, the limit being a bounded linear functional on X, right? So अब हम ये क्या बोल रहे हैं कि एक sequence जो है वो weak star convergence कब कब hold करेगी, right? So that would hold if and only if first thing is X is a Banach space, second thing is sequence Fn is bounded, and third thing is sequence of norm of Fn is bounded, and the third thing is sequence Fnx is Cauchy for every x for total subset, right? So similar statement humne ki thi for sequence of operators, right? So us case mein kya tha ki ek sequence Tn of bounded linear functional, so Tn agar Vxy mein tha, so usko hum strongly convergent keh rahe the, right? So strong convergence kab hold kar rahi thi, if the sequence of operators norm of Tn was bounded, right? And sequence tnx jo thi, that is Cauchy in M, right? So similar to operators, हमारे पास sequence functionals के लिए weak star convergence है, right? For the first thing is x जो है एक Banach space होना चाहिए, then weak star convergence hold if and only if the sequence is bounded and Cauchy, right? So similar case पे हम इसको prove कर सकते हैं, जैसे हमने last theorems prove करी थी, so we are not proving this now, right? Now, next is let x and y be metric spaces. We are having a new definition, right? So x and y be metric spaces, then T from dt to y with the domain of T contained in x is called an open mapping
If for every ओपन सेट इन डी टी द इमेज इज ओपन सेट इन वाई, दैट इम्प्लाइज कि अगर हमारे पास एक सेट एक्स है राइट देन उसके अंदर डोमेन ऑफ टी है राइट सो यहां से एक ऑपरेटर जा रहा है स्पेस वाई में राइट एंड इस ऑपरेटर को हम बोल रहे हैं टी राइट सो हम ओपन मैपिंग कब कहेंगे जहां पे हर एक ओपन सेट ए के लिए द इमेज इज एन ओपन सेट इन वाई टी ऑफ ए अगर ओपन हो जाएगा राइट देन द मैपिंग टी वुड बी कॉल्ड द ओपन मैपिंग क्लियर है अगर सेट ए के लिए टी ऑफ ए ओपन हो जाता है देन वी कैन से दैट द मैपिंग इज ओपन मैपिंग फॉर एग्जाम्पल द मैपिंग एफ अगर हम रियल लाइन टू रियल लाइन कंसिडर करते हैं एग्जाम्पल साइन टी ठीक है एफ ऑफ साइन टी कंटिन्यूस मैपिंग है बट ओपन मैपिंग नहीं है बिकॉज वो 0 to 2 pi अगर इंटरवल देख रहे हैं तो ये ओपन इंटरवल है आर में राइट लेकिन इस इंटरवल को किस में मैप कर रही है क्लोज इंटरवल -1 to 1 में राइट सो इसकी इमेज ओपन नहीं है देयरफॉर दिस वुड नॉट बी एन ओपन मैपिंग ओपन मैपिंग का कंसेप्ट क्लियर है नेक्स्ट नेक्स्ट वी हैव अ लेमा विच सेज दैट कि इफ एक्स एंड वाई आर बनाक स्पेसेस देन अ बाउंडेड लीनियर ऑपरेटर टी फ्रॉम एक्स टू वाई हैज द प्रॉपर्टी दैट द इमेज टी बी नॉट ऑफ द ओपन यूनिट बॉल बी नॉट कंटेन्ड इन एक्स कंटेन एन ओपल बॉन अबाउट जीरो बिलोंगिंग्स टू वाई राइट सो वट इट सेज इज So lemma says that if x and y are मैम एग्जांपल रिपीट कर दो एक बार साइन टी वाला ठीक है सो वी हैव दिस एग्जांपल व्हिच सेज दैट कि f एक फंक्शन लिया हमने साइन टी ठीक है साइन टी में टी इज फ्रॉम 0 to 2 pi ओपन मैपिंग है ओपन 0 to 2 pi राइट देन ये साइन टी 0 to 2 pi में इसकी इमेज किस में जाएगी अगर एफ फंक्शन साइन टी है तो इसकी मैपिंग इज क्लोज -1 to 1 राइट 3 pi/2 पे -1 हो जाएगा pi/2 पे 1 हो जाएगा सो -1 to 1 क्लोज इंटरवल इसकी इमेज है करेक्ट दैट मींस एक फंक्शन हमारे पास है जो कि कंटिन्यूअस है राइट रियल लाइंस दोनों मैट्रिक्स स्पेसेस हैं देन अगर इसको ओपन मैपिंग होना था एफ को देन ये इंटरवल अगर ओपन है 0 to 2 pi इंटरवल ओपन है रियल लाइन में राइट बिकॉज हमने 0 and 2 pi को ओपन कंसिडर किया है इंक्लूडिंग नहीं है देन ये इस इंटरवल को भी -1 to 1 पे इंटरवल पे लेके जा रहा है जो कि अपने आप में क्लोज इंटरवल है राइट सो दैट मीन्स एफ जो साइन टी फंक्शन है वो एक ओपन इंटरवल को एक क्लोज इंटरवल पे लेके जा रहा है देयरफॉर वो एक ओपन मैपिंग नहीं है बिकॉज अगर ये ओपन सेट पे लेके जाता देन वी कुड से कि ये ओपन मैपिंग है अब अगर यहाँ पे हम इंटरवल चेंज कर देते हैं 0 to pi कर देते हैं अगर या फिर 0 to pi/2 राइट सो वो हो सकता है कि वो कंप्लीटली ओपन सेट पे ना जाए अगर 0 to pi/2 करेंगे तो वो कहाँ से कहाँ जाएगा 0 to 1 राइट सो अगर हम इंटरवल कंसीडर कर रहे हैं 0 to pi/2 राइट सो इस केस में साइन फंक्शन जो है वो कहां पे जाएगा 0 to 1 लेकिन इसमें 0 इंक्लूडेड हो जाएगा या नहीं होगा नहीं होगा बिकॉज साइन 0 0 होता है लेकिन 0 फंक्शन हमने इसमें इंक्लूड नहीं किया राइट सो 0 to pi/2 अगर इस इंटरवल को कंसीडर करते हैं सो ये ओपन मैप पे जा रहा है ओपन सेट पे जा रहा है 0 to 1 में राइट सो देयरफॉर उस केस में साइन टी फंक्शन जो है ओपन मैप होगा क्लियर है ये यस मैम ठीक है राइट सो नेक्स्ट वी हैव अ लेमा व्हिच सेज दैट
इफ एक्स एंड वाई आर बनाक स्पेसेस देन अ बाउंडेड लीनियर ऑपरेटर टी फ्रॉम एक्स टू वाई हैज द प्रॉपर्टी दैट इमेज टी बी नॉट ऑफ एन ओपन यूनिट बॉल कंटेन्स एन ओपन बॉल अबाउट जीरो राइट. सो ये कह क्या रहा है कि अगर टी ऑपरेटर है फ्रॉम एक्स टू वाई राइट, टी ऑपरेटर इज फ्रॉम एक्स टू वाई सच दैट टी ऑफ बी नॉट, T of B naught क्या होगा, अगर B naught एक जो है ओपन बॉल है, B naught is open ball, centered at zero, radius one, right? This is contained in X. Then T of B naught क्या कह रहा है कि इसमें एक ओपन बॉल मिल जाएगी, दैट इम्प्लाइज कि एक ओपन बॉल को कंटेन कर रहा है जिसको हम सी नॉट से नाम दे सकते हैं, एंड दिस सी नॉट जो बॉल होगी दैट वुड बी ओपन बॉल अराउंड जीरो राइट, दैट वुड बी इसीलिए हमने इसको सी नोड लिखा है कि जीरो के अराउंड हमें एक ओपन बॉल मिल जाएगी सम रेडियस आर की राइट. दैट इंप्लाइज कि अगर एक्स एंड वाई बनाक स्पेसेस हैं तो एक लीनियर ऑपरेटर जो है वो एक ओपन मैपिंग होगी राइट, बिकॉज ओपन मैपिंग क्या करती है ओपन बॉल को ओपन सेट पे लेके जाती है. सो वही हम कह रहे हैं कि अगर एक्स एंड वाई बनाक स्पेसेस है ठीक है एंड एक बाउंडेड लीनियर ऑपरेटर है, कंसिडर इसमें केसेस क्या है बाउंडेड लीनियर ऑपरेटर होना जरूरी है राइट right? अगर उसके पास ये प्रॉपर्टी है कि टी ऑफ बी नॉट जो है वो कंटेन्स एंड देन दिस इसके पास प्रॉपर्टी ये होती है, वी आर प्रूविंग कि टी ऑफ बी नॉट में एक ओपन बॉल मिल जाएगी हमेशा, अगर बी नॉट जो है एक ओपन बॉल है दैट मींस ओपन मैपिंग का केस हो जाएगा करेक्ट है. नाउ इसको प्रूव करने के लिए विल प्रूव इट इन द प्रूव स्टेप्स. सो फर्स्ट स्टेप वी आर डूइंग इज वी आर क्लेमिंग दैट द क्लोजर ऑफ द इमेज ऑफ द ओपन बॉल That means B1 का क्लोजर. हम पहले कंसिडर कौन सी बॉल कर रहे हैं B1. हम कंसिडर कर रहे हैं कि इसमें एक ओपन बॉल कंटेन्ड हो रही है B star, right? So what we are proving is that T of B1, right? B0, 1, 2 is B1. So we are saying that इसके क्लोजर में एक ओपन बॉल कंटेन्ड हो रही है राइट. सो फॉर दैट लेट अस कि x एक फिक्स नंबर है बट आर्बिट्री है राइट, आर्बिट्री नंबर है बट हमने उसको अभी फिक्स लिया है, वी आर नॉट चेंजिंग दैट. देन x कैन बी रिटन एज k टाइम्स b1 राइट, बिकॉज़ x जो है एक बनाक स्पेस है एंड वी हैव ऑलरेडी प्रूव्ड कि उसको यूनियन ऑफ ओपन बॉल्स में लिख सकते हैं राइट उसके राइट. सो अगर x बिलोंगिंग्स टू x हम एक एलिमेंट ले रहे हैं सो दैट वुड बी सम k टाइम्स b1 वेयर b1 इज दिस बॉल सेंटर्ड एट 0 रेडियस 1/2 राइट. K जो है सफिशियंटली लार्ज हो सकता है राइट, क्यों, बिकॉज इफ K इज ग्रेटर देन अगर हमने 2 टाइम्स नॉर्म ऑफ x लिया है सो नॉर्म ऑफ x वुड बी लेस देन K बाय 2 राइट, इफ इस डेफिनेशन से, एंड दैट वुड इंप्लाई कि x वुड बिलोंग्स टू द बॉल सेंटर्ड एट 0 रेडियस K बाय 2 एंड दैट इज नथिंग बट K टाइम्स B1 राइट. सो देयरफॉर अगर K जो है 2 टाइम्स नॉर्म ऑफ x से बड़ा हो जाता है देन वी वुड हैव कि x कैन बिलोंग्स टू K B1 for every b1 this and x is fixed. ये clear है कि x belongings to k b1 कैसे आया, since we are taking k is sufficiently large so k can be taken as 2 times greater than 2 times norm of x and जैसे ही ये inequality hold करेगी we would have k belongs to x belongs to k times b1 and k times b1 क्या है this ball b centered at 0 radius k by 2. ये clear है. Therefore, x को हम क्या लिख सकते हैं, x can be written as union of these balls KB1, right? From k is equals to 1 to infinity, k is equals to 1 के लिए बॉल क्या आएगी B1, right? K is equals to 2 के लिए क्या आएगी 2 times B1, and that would be ball centered at 0, radius 2 times 1 by 2, that would be 1, right? So B0, 1, 2, B, then next would be 3 times 1 by 2. So 3 by 2 next case mein aayega. Right? So x can be written as union of these balls. Right? Now, y is nothing but T of x. Because x and y, hamare banach space is given hai. Right? And T is a bounded linear operator. So x can be written as T, y is written as range of T. Right? Because T jo hai operator, that is from x to y. Right? So therefore, the x ki jagah pe humne yahan pe kya replace kiya? Union of KB1, right? Now T एक linear operator है, so we can take the union outside and it would be union K is equals to 1 to infinity K
ऑफ टीवी वन, राइट? ये क्लियर है? देन नाउ सिंस वाई इज इक्वल्स टू वाई क्लोजर, वाई कंप्लीट है तो क्लोज होगा, राइट? ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं. देयरफॉर वाई कैन बी रिटन एज वाई क्लोजर. एंड वाई क्लोजर यहां से क्या होगा, यूनियन ऑफ टीवी वन का क्लोजर राइट. सो वाई कैन बी रिटन एज दिस यूनियन ऑफ के इज इक्वल टू वन टू इंफिनिटी के टाइम्स टीवी वन क्लोजर. दिस इज क्लोजर राइट. नाउ सिंस वाई कंप्लीट है देन बेयर्स कैटेगरी थ्योरम क्या कहती है, इट इज नॉन मीगर इन इटसेल्फ राइट. कंप्लीट कोई भी सेट जो है वो मीगर सेट नहीं हो सकता राइट. सो इट इज नॉन मीगर राइट. सो देयरफॉर अगर हमने यहाँ पे वाई को लिखा है यूनियन ऑफ सम सेट्स, देयरफॉर एटलीस्ट वन ऑफ दिस मस्ट कंटेन एन ओपन बोल. एटलीस्ट एक ऐसा होना चाहिए जिसका इंटीरियर जो है नॉन एम्प्टी हो राइट. नॉन मीगर की डेफिनेशन क्या होती है, अगर हमने एक सेट को, जैसे हमने यहाँ पे वाई सेट को ही लिखा है, अगर वाई सेट को हम यूनियन ऑफ सम सेट्स लिख रहे हैं, सम सेट्स ए एन से राइट, एन इज इक्वल टू वन टू इंफिनिटी, देन अगर हम बोल रहे हैं कि वाई नॉन मीगर है, दैट वुड इम्प्लाई कि एटलीस्ट एक सेट एक ए आई बिलोंग करे, एक ए आई ऐसा होगा जिसके क्लोजर का इंटीरियर जो है, जिसके क्लोजर का इंटीरियर जो है वो नॉन एम्प्टी होगा राइट. यही डेफिनेशन होती है नॉन मीगर सेट की राइट. सिंस बाय एंड दिस होल्ड्स बाय बेयर्स कैटेगरी थ्योरम, देयरफॉर एटलीस्ट वन ऑफ दिस के बी आई जो होगा दैट मींस कंटेन एन ओपन बॉल. अगर इंटीरियर नॉन एम्प्टी है दैट मींस उसके अंदर एक ओपन बॉल एग्जिस्ट कर दिया राइट. सो देयरफॉर टीबी क्लोजर, टीबी वन क्लोजर कंटेन्स एन ओपन बॉल से बी राइट. विदाउट लॉस ऑफ जनरलिटी वी कैन से, सिंस के से मल्टीप्लीकेशन में है सिर्फ, वी कैन से दैट टीबी वन क्लोजर कंटेन्स एन ओपन बॉल एंड वी कैन से दैट ओपन बॉल इज बी स्टार राइट. सो बी स्टार कैन बी रिटन एज, बी स्टार है क्या, दिस बॉल सेंटर्ड एट वाई नॉट रेडियस एप्सिलॉन. छोटी सी बॉल ली है हमने सेंटर्ड एट वाई नॉट एप्सिलॉन रेडियस की, दिस वुड बी कंटेन्ड इन टीबी वन क्लोजर राइट. दैट इज व्हाट वी हैव सेइंग राइट. नाउ यहां से क्या आया, वाई नॉट प्लस बी वाई नॉट बॉल को हम क्या लिख सकते हैं, वाई नॉट प्लस बी जीरो एप्सिलॉन राइट. And that is contained in TB1 using this also closure because B of Y naught comma epsilon को हम लिख सकते हैं Y naught plus B ball centered at zero and radius epsilon. सिर्फ translate कर रहे हैं right? So सिर्फ translation property से ये property hold कर जाएगी ये equation. Now that would imply कि अगर हम B star में से Y naught हटा देते हैं, B star minus Y naught जो ball आएगी that would be ball centered at zero radius epsilon and that would also be contained in TB1 minus Y naught. Right, subtracting b y not both sides of this equation, say one this equation right. So subtracting y not we get this equation that b star minus y not this is equals to the ball centered at zero radius epsilon and which is contained in the ball tb1 closure minus y not right. Now second step we are doing is we are claiming that this tb1 minus y not jo hai this is containing TB naught closure, right? So for that, let us assume कि एक y belong करता है in this set closure उसमें sorry containment prove करनी है. So we'll take an element belongings to this set. Now that would imply कि y plus y naught जो है वो TB one closure में belong करता है, right? And closure में एक element belong करता है. Then by the definition of closure, there would exist a sequence UN belongings to TB1 such that UN converges to Y plus Y naught and ye UN sequence jo hai wo TB1 mein belong kar rahi hai right. So therefore we can write this as UN sequence as TWN right because B1 mein humne sequence li X Y N then iske upar T apply kiya then hamare paas kya aaya T of B1 एंड टी एफ बी वन में हम सीक्वेंस ले रहे थे कि यू एन टाइप की सीक्वेंस है. सो दिस यू एन वुड बी ऑफ द टाइप टी ऑफ एक्स एन राइट. हर एक एक्स एन के लिए हमें एक सीक्वेंस यू एन मिल जाएगी. सो देयरफॉर
we can say that this un is equals to t times t of wn belong that this contained in t of v1 such that the sequence un converges to y plus y0, right? Where wn sequence is in v1 for all n. Ye clear hai? Next. Also, y0 jo hai wo tb1 closure mein element tha. We have already taken that in step 1. Right, so therefore there would exist a sequence vn, right, such that, and now vn ko bhi hum t of z some zn likh sakte hain because that is contained in t of v1, right, such that vn converges to y0, right. So therefore hamare paas do sequences aa gayi, ek sequence hai un jo ki y plus y0 pe converge kar rahi hai, and ek sequence hai vn jo ki y0 pe converge kar rahi hai. Then we can consider norm of wn minus zn. That would be less than equals to norm of Wn plus norm of Zn using triangular inequality, right? And this would be less than equals to 1 by 2 plus 1 by 2 because norm of Wn agar consider kar rahe hain, to Wn B1 mein hai, right? Wn agar B1 mein hai, and B1 was ball centered at 0, radius 1 by 2, right? So therefore, Wn का जो नॉर्म होगा दैट वुड बी लेस देन इक्वल्स टू 1 बाय 2. सिमिलरली नॉर्म ऑफ Zn वुड आल्सो बी लेस देन इक्वल्स टू 1 बाय 2. सो देयरफॉर नॉर्म ऑफ Wn माइनस Zn टोटलिटी में हमारे पास क्या आया, दिस इज लेस देन 1. ये क्लियर है? एंड सिंस दिस नॉर्म इज लेस देन 1, वी कैन से दैट Wn माइनस Zn बिलोंग्स टू B01. इज इट क्लियर? यस मैम. ठीक है. नाउ नेक्स्ट वी आर सेइंग इज also t of wn agar minus zn agar hum consider karte hain, that would be equals to, since t linear hai to we can separate it, that would be equals to t of wn minus t of zn, right? And t of wn was y plus y naught, that was converging to y plus y naught, right? And t of zn was converging to y naught, right? So therefore t of wn minus zn converges to y as n tends to infinity, right? Using this property of linearity, right? And limit continuous hoti hai, right? So so therefore y would belongs to tb not closure. Clear hai? Because ye yn minus zn sequence jo tha wo b01 mein belong kar raha tha, right? B0 mein. And humne kya likha hai ki uska ek element jo hai that converges wo us element pe wo y pe converge kar raha hai, right? So therefore y would also belongs to tb not closure. Correct? Now since y jo hai वो बिलोंग कर रहा था टी बी वन क्लोजर माइनस वाई नॉट में, एंड दैट एलिमेंट वॉज आर्बिट्री, वी कैन इम्प्लाई दैट टी बी वन माइनस वाई नॉट का क्लोजर जो है दैट इज कंटेन्ड इन टी बी वन नॉट क्लोजर. करेक्ट? बिकॉज वाई जो एलिमेंट था हमने स्टेप टू में ऊपर प्रूव किया दैट वाई बिलोंग्स टू टी बी वन क्लोजर माइनस वाई नॉट, एंड नेक्स्ट हम अभी हम प्रूव कर रहे हैं कि दिस इंप्लाइज कि वाई बिलोंग्स टू टी बी नॉट क्लोजर, दैट इंप्लाइज कंटेनमेंट, दैट इज इक्वेशन 5, राइट? एंड दैट वुड इंप्लाई टी बी वन क्लोजर माइनस वाई नॉट क्या था, बी स्टार माइनस वाई नॉट, राइट, विच वॉज कंटेन इन. नो, बी स्टार माइनस वाई नॉट वॉज टी बी वन क्लोजर माइनस वाई नॉट, दिस वॉज बी जीरो एप्सिलॉन, दिस इज कंटेन इन टी बी नॉट. ये क्लियर है? बिकॉज यहां पे बाय इक्वेशन 2 हमारे पास क्या था कि बी स्टार माइनस वाई नॉट जो इक्वेशन आएगी दैट वॉज कंटेन्ड इन टी बी वन का क्लोजर माइनस वाई नॉट, राइट? एंड अभी हमने प्रूव किया है कि ये जो कंप्लीट सेट है टीबी वन का क्लोजर माइनस वाई नॉट, दिस इज कंटेन्ड इन टीबी नॉट का क्लोजर. राइट? एंड अगर ये टीबी नॉट के क्लोजर में कंटेन कर रहा है, सो दिस इक्वेशन होल्ड्स दैट बी स्टार माइनस वाई नॉट इज कंटेन्ड इन टीबी नॉट का क्लोजर, दिस इज इक्वेशन नंबर 6. क्लियर है इक्वेशन 6 तक? दैट इज स्टेप 2. कोई डाउट हो तो पूछो.
चलो फॉर द नेक्स्ट स्टेप वी हैव नाउ वी आर क्लेमिंग दैट दिस टी ऑफ बी एन क्लोजर कंटेन्स एन ओपन बॉल वी एन अबाउट जीरो राइट एंड बी एन क्या है दिस बॉल सेंटर्ड एट जीरो एंड रेडियस इज 1/2 n राइट देन वी कैन से देन नेक्स्ट हम स्टेप में प्रूव करेंगे कि सिंस इसके लिए होल्ड कर रही है देन वी विल प्रूव कि हर एक ओपन बॉल के लिए हो जाएगा आर्बिट्री रेडियस के लिए राइट सो नाउ टी ऑफ बी एन क्लोजर अगर हम कंसिडर करते हैं बी एन सिंस बॉल है बी जीरो सेंटर्ड एट जीरो एंड रेडियस इज 1/2 n सो दैट वुड बी इसका क्लोजर टी ऑफ बी जीरो 1/2 n का क्लोजर राइट एंड दैट कैन बी रिटन एज 1/2 n को अगर हम बाहर लेके आते हैं मल्टीप्लीकेशन में दैट कैन बी रिटन एज 1/2 n इंटू टी ऑफ बी जीरो 1 का क्लोजर एंड बी जीरो 1 इज टी ऑफ बी नॉट राइट सो देयरफॉर वी कैन से दैट दिस इज कंटेन्ड इन दिस बॉल 1/2 n बी जीरो एप्सिलॉन राइट बाय सिक्स में हमने क्या प्रूफ किया था कि अगर टी ऑफ बी नॉट क्लोजर आता है दिस बॉल सुपर कंटेन्स दिस सेट b0 epsilon right so therefore by equation 6 we would have that t of bn closure this is containing 1/2 n b0 epsilon wali ball ye clear hai next and that would imply ki this ball agar hum isko consider karte hain ki 1/2 n b0 epsilon ball kaun si hai that would be the ball centered at zero radius epsilon by 2 n एंड इस बॉल को हमने नाम दिया देन दिस इज इक्वल टू बी एन राइट सो देयरफॉर टी ऑफ बी एन कंटेन्स एन ओपन बॉल बी एन राइट अबाउट जीरो हमने प्रूव कर दिया वेयर बी एन जो बॉल है दैट इज बॉल सेंटर्ड एट जीरो रेडियस 1/2 n राइट सो दैट इम्प्लाइज हमने अभी क्या पहले प्रूव हमने क्या लिया था एक बी वन बॉल ली थी राइट देन उससे हमने एक बी स्टार बनाया था राइट देन हमने प्रूव किया था दैट बी स्टार माइनस वाई नॉट जो बॉल आएगी That would be contained in T of B1 minus Y0 ka closure, right? So हमने पहले ये प्रूफ किया देन हमने नेक्स्ट इनइक्वालिटी में प्रूव किया दैट दिस टी ऑफ बी वन माइनस वाई नॉट जो बॉल आएगी दिस इज कंटेन्ड इन टी ऑफ बी नॉट का क्लोजर राइट ये स्टेप टू में हमने प्रूफ किया था अब हम स्टेप थ्री में क्या प्रूफ कर रहे हैं कि अगर हम एक टी ऑफ बी एन कोई बॉल ले रहे हैं राइट बी एन बॉल अगर ले रहे हैं तो बी एन के करस्पॉन्डिंग टी ऑफ बी एन में हमारे पास एक बॉल मिल जाएगी जिस बॉल को हम नाम दे रहे हैं बी एन एंड दैट वुड बी सेंटर्ड एट जीरो एंड रेडियस इज एप्सिलॉन बाय समथिंग ठीक है एप्सिलॉन बाय 2 n इस केस में आया राइट सो दिस बी एन इज द बॉल कंटेनिंग दिस अभी तक के स्टेप्स क्लियर है नेक्स्ट व्हाट वी डू इज विल क्लेम दैट दिस v1 क्या होगा अगर इसमें n इज इक्वल टू 1 डाल देंगे epsilon by 2 वी आर क्लेमिंग दैट दिस v1 बॉल इज कंटेन्ड इन टी ऑफ बी नॉट राइट सो वी विल बी प्रूविंग दैट v1 इज कंटेनिंग इन टी बी नॉट उससे होगा क्या वाई वी आर प्रूविंग दैट जैसे ही हमें प्रूव कर देंगे कि v1 बॉल जो है टी ऑफ बी नॉट में कंटेन कर रही है एंड टी बी नॉट जो है कंटेन्स एन ओपन बॉल विद सेंटर 0 y राइट सो हम ये क्या प्रूव कर देंगे v1 जो है उसके कर हमें टी बी नॉट में एक बॉल मिल जाएगी v1 राइट एंड विच इज ओपन बॉल सो राइट हम यहाँ पे प्रूव कर रहे हैं कि टी ऑफ बी नॉट में एक ओपन बॉल मिल जाएगी जिसका सेंटर 0 है बिलोंगिंग्स टू y राइट सो यही हमें प्रूव करना था कि हर एक बी नॉट एक्स के लिए हमें एक ओपन बॉल मिल जाएगी इन टी बी नॉट राइट सो वी विल बी डन सो लास्ट स्टेप वी हैव टू प्रूव इज कि v1 जो है दैट इज कंटेन्ड इन टी ऑफ बी नॉट राइट सो फॉर दैट नाउ लेट y बी आर्बिट्री लेट y बिलोंग्स टू v1 बी आर्बिट्री राइट देयरफॉर y वुड बिलोंग्स टू टी ऑफ बी वन राइट अगर हमने y हमने v1 में लिया है देन बाय इक्वेशन 7 हर एक vn जो है टी ऑफ bn क्लोजर में कंटेन कर रहा है Right, so v1 would be contained in T of b1 closure by equation 7, right? So therefore, there would exist a v belongings to TB such that norm of y minus v is less than epsilon by 4. ये closure की property से आया, right? Closure की property से हम यहाँ क्या लिख सकते हैं? Y since T of b में है, right? Y is in T of b closure,
तो क्लोजर में एलिमेंट है, दैट वुड इम्प्लाई कि एटलीस्ट एक भी तो हमें सेट में मिल जाएगा सच दैट उनका डिस्टेंस बहुत कम होगा, राइट? इफ दिस इज द सेट एंड ये उसका क्लोजर सेट ले रहे हैं, राइट? क्लोजर सेट में बाउंड्री इंक्लूड हो जाएगी, राइट? सो ये बाउंड्री इंक्लूड करके हम सेट ले रहे हैं दैट अगर वाई जो सेट है क्लोजर में बिलोंग करता है, मान लो बाउंड्री पे भी बिलोंग करता है, तो बाउंड्री से भी डिस्टेंस हमें एक बहुत कम डिस्टेंस का एक एलिमेंट मिल जाएगा, राइट? एंड अगर सेट में ही बिलोंग कर रहा है तो उस सेट के नेबरहुड में भी एक हमें एक एलिमेंट मिल जाएगा, राइट? सो देयर फोर वी आर सेइंग सिंस वी जो है ओपन है, देयर फोर वाई बिलोंगिंग्स टू वी वन एंड वाई बिलोंगिंग्स टू टी भी क्लोजर, राइट? दैट वुड इम्प्लाई कि हमें एक सेट एलिमेंट मिल जाएगा वी इन टी बी वन सच दैट नॉर्म ऑफ वाई माइनस वी इज लेस देन एप्सिलॉन बाय फोर एंड दैट वुड इम्प्लाई नाउ सिंस वी जो है टी ऑफ बी वन में बिलोंग कर रहा है, देयर फोर वाई इज वी को हम टी ऑफ एक्स वन लिख सकते हैं फॉर सम एक्स बिलोंगिंग्स टू बी वन, राइट? बिकॉज टी ऑपरेटर जो है बाउंड्री लीनियर फंक्शन है एंड टी ऑफ बी वन जो है वी इज इन रेंज ऑफ टी, राइट? टी ऑफ बी वन में बिलोंग करने का मतलब क्या है, रेंज में बिलोंग कर रहा है एंड रेंज में बिलोंग कर रहा है दैट वुड इम्प्लाई कि उसकी एक प्री इमेज डेफिनेटली होगी, सो दैट प्री इमेज इज एक्स वन एंड दैट वुड इम्प्लाई कि वी की जगह हम सब्स्टिट्यूट कर दें अगर इक्वेशन एट में नॉर्म ऑफ वाई माइनस टी एक्स वन दैट इज लेस देन एप्सिलॉन बाय फोर एंड एप्सिलॉन बाय फोर को क्या लिख सकते हैं, एप्सिलॉन बाय टू स्क्वायर. नाउ इसको लिखने से क्या होगा, दैट वुड इम्प्लाई कि वाई माइनस टी एक्स वन जब हम कंसिडर कर रहे हैं दैट वुड बी belongings to the ball centered at zero radius epsilon by 2 square, correct? Because norm of y minus tx1 is less than epsilon by 2 square, right? And ball mein belong karne ke liye yahi chahiye hota hai ki in dono ka distance jo hai radius se kam hona chahiye, right? Unke so therefore this belongs to y minus tx1 element jo hai that belongs to the ball centered at zero radius epsilon by 2 square and this is nothing but the ball v2, right? वॉल बी टू क्या थी, वी एन वॉज बॉल सेंटर्ड एट जीरो रेडियस एप्सिलॉन बाय टू टू द पावर एन, राइट? सो वी टू बॉल आ जाएगी ये बॉल सेंटर्ड एट जीरो रेडियस एप्सिलॉन बाय टू स्क्वायर एंड वी टू इज कंटेन्ड इन टी ऑफ बी टू का क्लोजर, राइट? बाय इक्वेशन सेवन वी हैव ऑलरेडी प्रूव्ड, राइट? सो देयरफॉर देयर वुड एग्जिस्ट एन एक्स बिलोंगिंग्स टू बी टू सच दैट नॉर्म ऑफ वाई माइनस टी एक्स वन, अब ये वाई माइनस टी एक्स वन को हम एक एलिमेंट कंसिडर कर रहे हैं, राइट? This जो y minus tx1 है ये एक v2 में एलिमेंट है, राइट? एंड दिस इज कंटेन्ड इन t ऑफ v2, राइट? सो देयरफॉर एक x हमें v2 में मिल जाएगा सच दैट y minus tx1 minus tx2 का डिस्टेंस वुड बी लेस देन epsilon by 8. दिस इज क्लियर? कोई डाउट है इसमें अभी तक? Now, जैसे ही हमने ये लिखा कि y माइनस टी एक्स वन माइनस टी एक्स टू का डिस्टेंस इज लेस देन एप्सिलॉन बाय 8, दैट वुड इम्प्लाई कि y माइनस टी एक्स वन माइनस टी एक्स टू जो एलिमेंट है दैट वुड बिलोंग्स टू बी जीरो कॉमा एप्सिलॉन टू बाय थ्री, राइट? दैट इज वी थ्री, राइट? सिमिलरली जैसे हमने अभी किया था कि अगर हमने एक्स वन में एलिमेंट लिया तो y माइनस टी एक्स वन जो है वो टी ऑफ बी टू के क्लोजर में बिलोंग कर गया था, सिमिलरली एक्स टू एलिमेंट लिया था तो वी थ्री में कंटेन कर गया था. तो अगर nth स्टेप में जाएंगे तो हमें एक xn एलिमेंट मिलेगा bn में सच दैट दिस नॉर्म ऑफ y माइनस tx1 माइनस tx2 अप टू सो ऑन दिस इज लेस देन epsilon by 2 टू द पावर n, दैट इंप्लाइज इन दिस नॉर्म ऑफ दिस समेशन टर्म, इन सबको समेशन में लिख सकते हैं, राइट? दिस इज लेस देन epsilon by 2 टू द पावर n. अगर zn को हम इस समेशन लेते हैं x1 टू xn का, राइट? If we write Zn is equals to x1 plus 2x2, then T of Zn kya aayega yahan se? T of Zn would be nothing but this summation wali term, right? T of xi plus T of xn plus T of xn. So y minus yahan pe hum Zn to likh sakte hain, right? Now, also, isko likhne ka fayda kya hoga? We'll see that. Agar hum norm of Zn minus Zm likh rahe hain. So norm of Zn minus Zm would be nothing but m plus 1 से n तक की for n greater than m, right? For n greater than m के लिए condition hold कर जाएगी and that would be less than equals to. Now triangular inequality लगाएंगे तो norm summation के अंदर जाएगा less than equals to के साथ norm of xj,
राइट, एंड दिस वुड बी लेस देन इक्वल्स टू 1/2j, बिकॉज एक्स जे जो है वो बीजे में बिलोंग करेगा, एंड बीजे में बिलोंग करने का मतलब क्या है, उसका रेडियस क्या होगा, बीजे बॉल का रेडियस क्या था, 1/2 to the power j, राइट. सो देयरफॉर नॉर्म ऑफ एक्स वुड जे वुड बी लेस देन इक्वल लेस देन 1/2 j, देयरफॉर दिस नॉर्म ऑफ जेड एन माइनस जेड एम दिस इज लेस देन समेशन जे इज इक्वल टू एम प्लस 1 to n 1/2 to the power j, एंड दैट वुड टेंड टू जीरो एज एम टेंड्स टू इन्फिनिटी. जैसे m tends to infinity karega, this summation would be from infinity to infinity, right? So therefore this norm zn minus zm tends to zero as mn tends to infinity, and that implies the sequence is a Cauchy sequence, right? And now since x complete tha, zn sequence kahan thi, x mein thi, and x complete hai, Cauchy sequence converge kar jayegi, right? So therefore there would exist an x belongings to x such that zn jo hai x pe converge kar raha hoga. And that would imply t of zn जो है t of x को converge करेगा as n tends to infinity, right? And अभी हमने last equation में देखा था कि norm of y minus summation वाली जो term थी, right? इसका distance was less than some epsilon 1 लिख सकते हैं, right? So therefore and this summation वाली term को हमने क्या बोला था, this is nothing but t of zn, right? So therefore norm of y minus t of zn less than some epsilon, that would imply ki t of zn jo hai wo y ko converge kar raha hai, right? So we have t of zn converges to y and t of zn jo hai wo tx ko bhi converge kar raha hai, right? So by uniqueness of the limit tx is equals to y hona chahiye, correct hai? Now similarly we can write ki norm of x kya hoga yahan se, then norm of x would be nothing but limit norm of zn, and norm of zn is nothing but summation xi, right? And this can be written as this summation xi limit jo hai, limit ko andar leke jayenge, then that would be norm ko andar leke jayenge by triangular inequality, this would be less than equals to limit summation I is equals to 1 to j norm of xi, right? And that would be less than equals to, now each norm of xi jo hai, that is less than 1/2i, right? So therefore this is less than summation I is equals to 1 to n 1/2 to the power i. ab ye sequence, ye kya ban rahi hai, series ban rahi hai 1/2i ki form mein, I is equals to 1 to infinity, right? And this convergent series converges to 1, so therefore norm of x jo hai wo kya aaya, strictly less than 1, therefore x belongs to b naught. Agar x b naught mein hai, therefore t of x jo hai wo b naught mein hoga, and t of x was nothing but y, right? So therefore y bhi t b naught mein aa gaya, and therefore we have that this v1 is contained in t of b naught, and since y is arbitrary tha, and hence t of b naught contains an open ball, namely. Ye proof clear hai, koi doubt ho to pucho, lamba proof hai, ek baar go through karna, steps clear hai to bata do, process jo hai wo samajh aa jayega ek baar go through karoge to. कोई डाउट हो तो पूछो स्टेप्स में. मैम स्टार्टिंग में y इक्वल टू t ऑफ x लेकर चले थे, तो मैम वो तो ऑन टू केस में होता है ना, एक मिनट, स्टेप फर्स्ट में. एक मिनट जाओ, अच्छा ये वाला केस. यस मैम. देखो ऑन टू लिखा हुआ है हाइपोथेसिस में, अब बाउंडेड लीनियर ऑपरेटर टी फ्रॉम एक्स ऑन टू वाई. ओके मैम. ओके और कोई डाउट? क्लियर है ये? और कोई डाउट नहीं है? So with this section is complete. Next section में हम section करेंगे 4.12, 4.10 and 4.11 section are not in the syllabus. कोई doubt हो तो पूछो. मैम